સુરતના ડિંડોલીમાં સામાજિક તત્વો એવા બુટલેગરો દ્વારા એક ગરીબ નિર્દોષ પર જીવલેણ હુમલો કરતા ચકચાર મચી ભોગ બનનાર હોસ્પિટલમાં સારવાર હેઠળ શું સુરતના ડિંડોલી પોલીસ સ્ટેશનના જાબાઝ ગણાતા પોલીસ ઇન્સ્પેક્ટર શ્રી ચુડાસમા સાહેબ આવા નિર્દોષ લોકો પર હુમલો કરનારા બુટલેગરો અસામાજિક તત્વો વિરુદ્ધ પાસા હેઠળ કાર્યવાહી કરશે ખરા એ જોવાનું રહ્યું સુરતના ડિંડોલી પોલીસ સ્ટેશનના વિસ્તારમાં બુટલેગરો થયા બેફામ સાડીની દુકાન ચલાવતા ઈશ્વર અશોક ગોસ્વામી ઉપર જીવલેર હુમલો કરતો ભૂટલેગર રાકેશ સંતોષ પાટી હુમલા થયા બાદ નવા ગામમાં આવેલા ત્રિપાઠી હોસ્પિટલ માં સારવાર રાકેશ સંતોષ પાર્ટી સંતોષના ગુનામાં સંડોવાયેલ છે પોલીસની નજરમાં ચાલતા બુટલીગર પર પીડિતના પરિવારે લગાવ્યો આક્ષેપ બેબા બેન અશોકભાઈ ગોસ્વામી નવા ગામ ગુરુલક્ષ્મીનગર પ્લાટ નંબર એકસો વીસ क्या अच्छा हुआ था आपके लड़के मेरा लड़का दुकान चलाता है साड़ी की तो साड़ी की दुकान पे था और राकेश का फ़ोन आया बोले ओखार पे आ जा फिर उसको बुलाया ओखार पे तो बोला कि मेरे साथ में दारू पी पहला उसका केस चालू था फायरिंग का तीन फायरिंग किया था जब हम लोग ने पटा दिया दो महीना हुआ पटाने के लिए ज़्यादा दिन नहीं हुआ जब से उन, उसने हमला किया उसके ऊपर हम केस किया पर पुलिस वालों ने नहीं सुना पुलिस वाले बोलते हैं कि नहीं हम उतना ही केस लिखेंगे हमारा जितना लिखना है उतना राकेश, राकेश दारू का अड्डा चलाता, चलाता है वो गुरु लक्ष्मी नगर में मोहल्ले तो में, में तो वो सभी को मारता भी है पर सब लोग डर जाते हैं उसको पुलिस ने बोला कि नहीं हम केस किया है अभी तो वो आए उसको पकड़ेगे हम लोग पर अभी तक नहीं पकड़ा उसको अभी राकेश अभी वो मोहल्ले में ही घूम रहा हो क्या आपको क्या बोलता है मैं हमको धमकी देता है कि तुम हम मेरे ऊपर केस करेंगे तो हम तुमको मार डालेंगे लड़के को धमकी देता है ये कब का बना वोगी? ये अभी कल का है चार बजे का क्या मैं हमको तो न्याय चाहिए लड़के को दोबारा हमारे ऊपर हमला हुआ घर के ऊपर कोई भी कोई भी इंसान को लगा तो उसके वो जिम्मेदारी रहेगा मेरा लड़के का सब परिवार का और पुल -पुल उसके साथ में दो तीन लड़के थे उनके मतलब वो हम जानते नहीं उसको कौन थे कोई कार्रवाई नहीं करती नहीं अभी तक नहीं किया अभी तक पकड़ा भी नहीं वो लोग ने पुलिस वाले ने हम गए दो बार गए पुलिस स्टेशन में कमिश्नर साहब मिला ही नहीं हमको क्या बोलना उसको तो हम न्याय चाहिए हमको ऐसा ही चाहिए पुलिस कमिश्नर साहब को बोलना हमारा सत्ताईस टाके चेहरे पे पूरा चेहरा खराब किया है उसने यानी माथे पे आठ टाके आए